गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग बेटा। नाउ वी स्टार्ट। मॉर्निंग मैम। ओके, गुड मॉर्निंग। एज वी नो, दिस वर्टिब्रल कॉलम हैज डिफरेंट सेगमेंट्स। वन इज सर्वाइकल, अनदर इज थोरैसिक, then lumbar, then this sacral, and lastly the coxal vertebrae. Okay, the first of all I would like to describe about the atlas. Okay, so among the cervical vertebrae the first one is known as atlas. Okay, all of you may be knowing. Okay, the first one is known as atlas. Okay, so regarding typical vertebrae, Priyanka, tell me the features of the typical vertebrae. Ma'am, features of typical vertebrae, first is centrum, that yes. We also called as body. It yes. is a solid bony mass and just name the features. Second one is arch, and third one is processes, in the transverse, articular and spinous processes. Okay, now apart from these processes, I told you regarding mammillary process, that may be the extra process, as well as this accessory processes are also present. Okay, and their position present between the articular process and transverse process. Okay, that I will tell you later when show the this mammillary process. Okay, jab wahan pe aayega tabhi main bata dungi. Abhi to main three features should be there: presence of the centrum or body, second is arch. Okay, arch, two sides arches, they unite to form a vertebral foramen or spinal foramen or neural foramen or ring, we can say. Okay, and that is constructed on the dorsal aspect of the centrum. Okay, so centrum hamesha kis taraf rahega? On the ventral aspect. Sabse niche centrum hoga, solid mass of the this of bone. This is the centrum. Okay, always present ventrally. Okay. Second is vertebral jo ring banega, that is constructed on the this bony mass, and all the processes they are attached to the this arch like arch or foramen vertebral foramen. ठीक है, उसमें से attached रहेगी all the processes. ठीक है, so this is all about the typical vertebral. Anyone कल पढ़ाया था बुक में? जयंत, do you have any confusion regarding the typical vertebra? No ma'am. Okay, everything is clear. Okay, yes ma'am. So this arch is having pedicle and lamina. Okay, pedicle is thick structure and having notch anteriorly and posteriorly. Okay, and these unite with the this adjacent vertebrae, okay, to form a foramen, and that foramen is known as, anybody? पेडिकल में जो नोच होती है, इंटरवर्टिब्रल वर्टिब्रल फोरामेन. ठीक है, तो ब्रीफ अबाउट दिस टिपिकल वर्टिब्रा इज क्लियर टू यू. ओके, एज यू नो दिस जस्ट वेट. The next we start with the first vertebra, that is the atlas. Okay, this is the atlas vertebra. Is it visible? Paas ya dur le jana hai isko? Distance sahi hai ma'am? Yes ma'am. Haan Nitin ma'am, aap ek kaam ma'am, jaise se bahut chota chota hum log ko dikha raha hai, to aap ek screen share kar dijiye na. स्क्रीन शेयर मेरे को बेटा बहुत कुछ बनता नहीं, मैं बात करती हूँ. ठीक है, स्क्रीन शेयर करने से बड़ा दिखाई देगा. यस मैम. ओके, जस्ट वेट बेटा, है ना, मैं बुलाती हूँ मैडम को. हाँ तो पिन कर दीजिए बेटा, पिन करके देखो स्क्रीन शेयर हो जाए. नितिन आप दिख रहा बड़ा? मैम ट्राई कर रहा हूँ. ओके, तो दिस इज एटलस. ठीक है, दिस इज द कॉर्डल पार्ट ऑफ द एटलस वर्टिब्रा, एंड हियर इज द क्रेनियल पार्ट. नहीं दिख रहा तो बताओ, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रहा. आई एम नॉट एबल टू सी माई सेल्फ
as well as this bone. If any problem regarding this to observe this bone, ठीक है, कैमरे को थोड़ा सा नीचे कर लीजिए तो अच्छे से दिखने लगेगी. ओके ठीक है. ओके मैम. मैम आपकी वॉइस नहीं आ रही. दिस इज एटलस व्हिच इज द फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रा, ठीक है, and is an atypical, it is not typical, ठीक है. Atlas is not the typical vertebra. Why? Because you can see here there is no body, centrum नहीं है इसमें. आप नीचे की तरफ देखोगे तो आपको इसमें कहीं centrum नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है. तो as I told you in the last class, there is presence of the centrum in case of typical vertebra, but in case of atlas there is no centrum. Hence we can call it as an atypical vertebra. ठीक है, तो atlas is an atypical vertebra. Why? Because it is not having centrum. As well as transverse processes are also modified. As such transverse processes are not there. ठीक है, तो we can call these transverse processes as wings. ठीक है, तो there is modification of the transverse process. As well as आप प्रोसेस देखोगे सुपरास्पाइनस एंड इंफ्रास्पाइनस प्रोसेस, दे आर आल्सो नॉट वेल डेवलप्ड इन केस ऑफ एटलस. ठीक है, तो हेंस वी कैन से एटलस इज एन एटिपिकल वर्टिब्रा. ठीक है, तो एटलस को डिस्क्राइब करना पड़ेगा तो अपन क्या बोलेंगे, एटलस इज द फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रा, इट इज एन एटिपिकल वर्टिब्रा. व्हाई? बिकॉज इट इज नॉट हैविंग सेंट्रम, एज वेल एज ट्रांसवर्स प्रोसेस आर मॉडिफाइड एंड देयर इज नो as such supra and infraspinous processes. ठीक है, articular process they are also modified. आपको articular process भी clearly नहीं दिखेगी. तो कभी कभी question में पूछा जाता है the most atypical vertebra, options रहेंगे atlas, axis and other like lumbar and quad आएगा, तो आप किसको tick करोगे, atlas को. Axis is also an atypical vertebra but it is having body which is seen posteriorly. ठीक है, तो कंपैरिजन की बात करेंगे, पूछेंगे मोस्ट एटिपिकल इज एटलस. ठीक है, ऑल्दो दिस एक्सिस इज आल्सो एटिपिकल बट इट हैज सम फीचर्स लाइक प्रेजेंस ऑफ द सेंट्रम व्हिच इज विजिबल कॉर्डली. ठीक है, तो कैसे डिस्क्राइब करेंगे, एटलस इज एन एटिपिकल वर्टिब्रा व्हिच इज द फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रा. एंटीरियरली दिस इज एंटीरियर पोर्शन व्हिच इज फेसिंग टुवर्ड्स यू, दिस इज एंटीरियर पोर्शन और क्रैनियल पोर्शन. इसके आगे क्या होना चाहिए, यदम, एंटीरियर टू द एटलस, ऑक्सिपिटल कॉन्डाइल. ऑक्सिपिटल कॉन्डाइल मतलब क्या होना चाहिए, स्कल. ठीक है, तो एंटीरियर टू दिस स्कल इज प्रेजेंट. ठीक है, तो एटलस से आगे कोई वर्टिब्रल कॉलम का कोई वर्टिब्रे नहीं है बट कॉर्डली इट इज हैविंग एक्सेस. ठीक है, हेंस इट इज द फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रा, एटिपिकल वर्टिब्रा है. ठीक है, एंटीरियरली इट आर्टिकुलेट विद द ऑक्सिपिटल कॉन्डाइल्स ऑफ द स्कल. ठीक है, एंड पोस्टियरली विद द शान, पोस्टियरली किससे आर्टिकुलेट कर, एक्सिस. गुड, ठीक है, एक्सिस से आर्टिकुलेट करेगा. व्हाई इट इज कॉल्ड एज एटलस, ठीक है, किसी को पता है एटलस क्यों बोलेंगे इसको, एनीबॉडी? बिकॉज अबव इट हेड इज देयर, इट होल्ड्स द हेड and atlas is a god in roman and which hold the earth, so from there they derive the word atlas because this bears the weight of the head. Okay, this bears the weight of the head. ठीक है, तो hence it is known as atlas, as well as because on the axis vertebra, so the peg of the this axis which holds the atlas along with the skull. ठीक है, एंड सपोज हियर इज द एक्सिस बोन इज देयर. ठीक है, तो एटलस एज वेल एज स्कल बोथ रोटेट्स ऑन द पेग ऑफ द एक्सिस. ठीक है, तो एक्सिस का जो पेग होगा या जिस कॉर्डन टाइप प्रोसेस बोलते हैं, तो अलोंग विद द एटलस दिस होल स्कल मूव्स जस्ट लाइक अपन कह सकते अर्थ. ठीक है, तो हेंस दिस बियर्स द स्कल दैट दिस वर्टिब्रा इज नोन एज एटलस. ठीक है, तो एटिपिकल है फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रा एंड एंटीरियरली इट इज हैविंग स्कल और ऑक्सिपिटल कॉन्डाइल्स वी कैन से एंड पोस्टियरली इट आर्टिकुलेट्स विद द एक्सिस एंड एक्सिस इज द सेकेंड सर्वाइकल वर्टिब्रा. ठीक है, अब इसके फीचर्स देखेंगे.
सबसे पहले बताएंगे द फर्स्ट थिंग हाउ वी डिस्क्राइब द एटलस. अभी तो बता दिया क्या पोजीशन है, आगे इसके क्या है, पीछे क्या है. ठीक है, तो हाउ वी डिस्क्राइब दिस एटलस बोन. ठीक है, तो दिस एटलस बिकॉज देर इज नो सेंट्रम और बॉडी, तो वी कैन से इट इज मेड अप ऑफ और इट इज कंप्राइज ऑफ टू थिंग्स मेनली. वन इज रिंग, दिस सर्कुलर एरिया इज नोन एज रिंग एंड विंग्स. ठीक है, तो हाउ वी डिस्क्राइब द एटलस, एटलस इज कंपोज ऑफ और कंप्राइज ऑफ, ठीक है, पेयर ऑफ विंग्स, पेयर ऑफ, ये दिख रहे ये दोनों विंग है, पेयर ऑफ विंग्स एंड अ रिंग. ठीक है, इट द फीचर और द शेप ऑफ दिस एटलस हाउ इट इज विजिबल, कोई एग्जाम्पल दे सकता है कैसे दिख रहा है, एनीबडी? ओवल जैसा, लाइक, हाँ यदम, हाँ बटरफ्लाई, इट लुक्स लाइक बटरफ्लाई. जस्ट वेट, लाइक बटरफ्लाई. यस निधि, अब दिख रहा है मुझे, पता नहीं चल रहा है क्या. नाउ यू कैन सी दिस एटलस, नाउ स्क्रीन इज विजिबल. यस मैम, अब ठीक है, स्क्रीन बड़ा दिख रहा है. नितिन? नो मैम, नहीं दिख रहा है. नो मैम, मैं मैं काम करिए ना मैम, जहाँ पे वीडियो ऑडियो का ऑप्शन होगा, हाँ, वहाँ पे मैम थ्री डॉट होंगे, उसमें उसमें क्लिक करिए तो वहाँ पे शेयर स्क्रीन का ऑप्शन आ जाएगा. मैम थ्री डॉट होंगे, नेक्स्ट टाइम वी विल ट्राई. ठीक है, फॉर दिस पिन कर लो आप लोग चाहे तो. ओके, तो शेप वाइज दिस एटलस इज बटरफ्लाई लाइक. ठीक है, तो मेड अप ऑफ पेयर ऑफ विंग्स, दीज टू आर द पेयर ऑफ विंग्स एंड रिंग लाइक स्ट्रक्चर एंड दिस इज रिंग. ठीक है, तो एन एटलस इज मेड अप ऑफ पेयर ऑफ विंग्स एंड अ रिंग. ठीक है, अब विंग्स देखोगे आप, ये दोनों है, तो दीज विंग्स दे अराइज फ्रॉम द लैटरल एस्पेक्ट ऑफ द और लैटरल वॉल ऑफ द रिंग. ये विंग कहाँ से निकल रहे हैं, ये रिंग के दोनों साइड से. मींस दीज टू विंग्स दे अराइज और दे स्प्रिंग फ्रॉम द लैटरल एस्पेक्ट ऑफ द रिंग. ठीक है, क्लियर हो गया. एंड दीज विंग्स एक्चुअली दे आर मॉडिफाइड विंग्स, these wings are modified transverse processes. ठीक है, तो ये क्या है, ये जो आप नीचे से देख रहे हो, ये ऊपर देख रहे हो, these two are the wings and wings are modified transverse processes. ठीक है, and they are attached to on the lateral aspect of the ring. ये ring है, ring के lateral aspect से ये attached है. ठीक है, clear है about the wings? अंकित दिख रहा है? यस मैम, दिख रहा है. ओके, तो विंग्स के बारे में क्या बोलेंगे, विंग्स आर थिक लार्ज पेयर. ठीक है, एंड
प्लेट ऑफ बोन्स विच अराइज फ्रॉम द लैटरल एस्पेक्ट ऑफ द रिंग, रिंग के दोनों साइड से ये निकल रहे हैं, ओके, अटैच्ड ऑन द लैटरल एस्पेक्ट ऑफ द रिंग, ठीक है। अब आप देखोगे इन इस विंग्स में, ठीक है, एंटीरियरली, ठीक है, एंटीरियर कह सकते हैं, डॉर्सली एंड एंटीरियरली, ये डॉर्सल एस्पेक्ट है, दिस वन इज द डॉर्सल एस्पेक्ट ऑफ द विंग, एक विंग ये, दूसरा विंग ये, ठीक है। तो डॉर्सली एंड क्रेनियली, आगे की तरफ, दिस इज क्रेनियल पोर्शन, ओके, ये कॉडल आपको दिख रहा है, दिस इज क्रेनियल पोर्शन, ये क्रेनियल है, ठीक है। तो डॉर्सली आप इसको क्रेनियल अगर मानोगे, तो डॉर्सली एंड क्रेनियली यू कैन सी प्रेजेंस ऑफ सम फोरामेन, दिख रहा है, एक ये दिखाई दे रहा है, परफोरेशन इज देयर ऑन बोथ साइड, जैसे आंख जैसा दिखाई देता है आप लोग को, ये दो, दीज टू आर द फोरामेन, ठीक है। एक्चुअली देयर इज दिस फोरामेन हैज टू ओपनिंग, ये जो फोरामेन आपको बाहर से दिख रहा है, ठीक है, अंदर की तरफ देखेंगे, इफ यू टेक एनी पेंसिल, अगर पेंसिल डाल के देखेंगे तो इट हैज टू ओपनिंग, दिस फोरामेन हैज, अंदर जाके एक अंदर की तरफ इधर होगा और एक टुवर्ड्स द लैटरल साइड, ठीक है। तो डॉर्सो क्रेनियली द विंग विंग्स आर हैविंग फोरामेन दैट हैज टू ओपनिंग इंटरनली, ठीक है, वन ओपनिंग विच ओपन्स टुवर्ड्स द मीडियल साइड, इधर हो गया अंदर की तरफ, दैट ओपन्स इनटू द रिंग, यहां से एक अंदर की तरफ जाएगा रिंग की तरफ, तो एक परफोरेशन कहां होगा, टुवर्ड्स द रिंग, ठीक है, एंड दैट फोरामेन इज नोन एज इंटरवर्टिबल फोरामेन। आपको पता है कि इसमें इंटरवर्टिबल फोरामेन बनाने के लिए पेडिकल वगैरह तो है नहीं, जैसे अपन ने टिपिकल में पढ़ा था, ठीक है। तो एटलस में भी बिकॉज द नर्व दे कम आउट फ्रॉम दी अंदर स्पाइनल कॉर्ड होगा, तो हाउ दीज नर्व दे कम आउट, बिकॉज ऑफ प्रेजेंस ऑफ दिस फोरामेन। तो फोरामेन की अगर पोजिशन बोलेंगे डॉर्सल साइड में, विंग को अगर डिस्क्राइब करेंगे, तो क्रेनियली एंड डॉर्सली विंग्स आर हैविंग फोरामेन, ठीक है, ईच विंग, आप दोनों विंग में देखोगे प्रेजेंस ऑफ फोरामेन, एंड दिस लार्ज फोरामेन इंटरनली हैविंग टू ओपनिंग, वन ओपन्स इनटू द दिस रिंग में, ये रिंग के अंदर ओपन हो रहा है, दैट रिप्रेजेंट्स द इंटरवर्टिबल फोरामेन, और दैट इज द इंटरवर्टिबल फोरामेन। आपको पता है इंटरवर्टिबल फोरामेन से क्या निकलेगा, ब्लड वेसल्स एंड नर्व, ठीक है, एंड हाँ, इसलिए एनी कंफ्यूजन, ठीक है। अब इसी फोरामेन से एक ओपनिंग इधर निकलेगी वेंट्रल एस्पेक्ट में, ये यू कैन सी देयर इज अनदर ओपनिंग, दिख रहा है एक परफोरेशन, दिख रहा है इधर वेंट्रल एस्पेक्ट, दिस इज वेंट्रल एस्पेक्ट, आप देखोगे यहाँ भी एक परफोरेशन दिख रहा है, ये देखो, ठीक है। तो अनदर ओपनिंग डॉर्सल से गया, एक तो रिंग में ओपन हो गई, वन ओपनिंग ओपन इनटू द रिंग, ठीक है, एंड दैट इज द इंटरवर्टिबल फोरामेन। अनदर ओपनिंग इसी से एक और इधर से निकलती नीचे की तरफ आएगी वेंट्रल एस्पेक्ट में, बट नॉट ओपन इन टू द रिंग, बट आउटसाइड यहाँ पे विंग में ओपन हो रही वेंट्रली, ठीक है, दैट इज नोन एज दिस एलआर फोरामेन, दैट इज नोन एज एलआर फोरामेन, विच इज अ टिपिकल फीचर इन केस ऑफ एटलस। क्लियर हो गया, ठीक है। तो पेयर ऑफ विंग्स आर ट्रांसवर्स मॉडिफाइड ट्रांसवर्स प्रोसेस, एंड दीज आर द प्लेट लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, दे आर अटैच टू द और ऑन द लैटरल एस्पेक्ट ऑफ द रिंग, ठीक है, क्या है ये मॉडिफाइड ट्रांसवर्स प्रोसेसेस, ठीक है, एंड दीज विंग्स दे आर हैविंग डॉर्सली एंड क्रेनियल, दिस इज क्रेनियल पार्ट टुवर्ड्स माई साइड, ठीक है। तो डॉर्सली एंड क्रेनियली हैविंग अ फोरामेन, दिस फोरामेन ओपन्स इंटरनली ऑन बोथ साइड्स, वन इनटू द वर्टिबल रिंग, ठीक है, दैट इज नोन एज इंटरवर्टिबल फोरामेन, अनदर ओपन्स वेंट्रली इन द फोसा एटलांटिस, दिस इज नोन एज फोसा एटलांटिस, ठीक है, अभी मैंने बताया नहीं है, ठीक है, अनदर ओपन्स इनटू द फोसा एटलांटिस, एंड दैट फोरामेन इज नोन एज एनीबडी, एलआर फोरामेन, एलआर फोरामेन, ठीक है, दैट इज द एलआर, एटलस जैसे बोल रहे वैसे एलआर, ए एल ए आर, एलआर फोरामेन, इट ओपन्स इनटू द फोसा एटलांटिस, ठीक है, इंटरवर्टिबल फोरामेन रिंग में ओपन हो रहा है, एलआर फोरामेन इनटू द फोसा एटलांटिस, ठीक है। तो दिस इज अबाउट द डॉर्सल पार्ट और डॉर्सल सरफेस ऑफ द विंग, ठीक है। नाउ द वेंट्रल सरफेस, दिस इज द वेंट्रल सरफेस, ये क्या है, ऐसे है ना ये, ठीक है। तो दिस इज द वेंट्रल सरफेस ऑफ द विंग, ओके, क्या है ये वेंट्रल सरफेस ऑफ द विंग, एंड एंटीरियरली इट इज डिप्रेस्ड, आप देखोगे देयर इज अ फोसा, एंटीरियरली वेंट्रल सरफेस ऑफ द विंग इज हैविंग अ डीप डिप्रेशन और फोसा, ठीक है, दिस फोसा इज नोन एज एनीबडी, अभी मैंने बोला था इसको, दिस फोसा इज नोन एज
Atlantis. Good. ठीक है, तो दिस इज नोन एज फोसा एटलांटिस, एंड फोसा एटलांटिस This is having of foramen is the LR foramen. Clear होगे wings के बारे में, ठीक है? And the edge of wing is very thick. आप देखोगे जो edge रहेगी that is thick. ठीक? अब अपन comparison जब horse से करेंगे तो in case of horse this wings they are thinner than the ox. अभी अपन ox horse में पढ़ने वाले हैं. And they are not oriented transversely जैसे ये गए. They oriented slightly ventrally. ठीक है? अभी आपको वो दिखाना है मुझे. So this is about the wings. Wings are having foramen. Apart from this opening, ठीक है, some series of another foramen are also present. आप दूसरा ये दिख रहा है, ठीक है? But इसकी opening अंदर की तरफ नहीं है. But यहाँ पे कुछ series of foramen are also seen. ठीक है, दूसरा नंबर ये दिख रहा है आपको. देखो, 2 or 3 foramen are also present. Regarding this wings, ठीक है, wings का dorsal surface हो गया, wings का ventral surface हो गया. Now about the ring. ये पूरा structure क्या कहलाएगा ring? When we leave these plates or wings, ठीक है, बाकी ये पूरा structure किस पे built है? On the ring. तो ये पूरा structure क्या कहलाएगा? Ring. आगे से पीछे तक. This is ring. तो you can see here, ring जो है, anteriorly the ring is having. आगे की तरफ आप देखोगे, anterior extremity of the ring is having deep depression. से दिख रहे हैं? Deep fossae or deep depression on each side. These fossae articulate with the. आप बता सकते हो किससे articulate करते हैं? Anteriorly है. Deep depressions आते हैं. Occipital condyles. ठीक है. Here I am would like to show here. This is skull. ठीक है. और ये atlas है. ठीक है. Occipital condyles are here, like this. The articulation हो गया atlas का और occipital condyles. Have you seen? ठीक है, इसी तरीके से रहता है, रहेगा इसके ऊपर atlas ही रहेगा. Okay? So these occipital condyles, these two are, they articulate with the deep depression that fossae. ठीक है, वो सब बोलेंगे deep articular area. ठीक है, and these two articulate with the occipital condyles of the skull. Clear? Then this cavity, or we can say this articular cavity or deep depression, laterally are having notch. आप देख रहे हो साइड में, ये पूरी इसकी जो rim है सीधी नहीं है. आप देखो ये ऐसे notch जा रही है. तो laterally these cavities are having notch. Each side देखोगे आप, there is नॉच. ये डिप्रेशन जो दिख रहा है, ठीक है, मीन्स इसकी जो बाउंड्री है इज नॉच्ड. क्लियर दिख रहा है कि नहीं? ये नॉच फ्रॉम दिस साइड आल्सो, दिस कॉनकेविटी इज नोन एज नॉच. ओके, देन डॉर्सली आल्सो दीज टू कैविटीज दे आर सेपरेटेड बाय प्रेजेंस ऑफ ए डीप नॉच. दिख रहा है? डीप एंड ब्रॉड कह सकते हैं. डॉर्सली अ नॉच सेपरेट्स द दीज टू आर्टिकुलर कैविटीज. ओके, तो आर्टिकुलर कैविटीज जो है ऑन ईच साइड दे आर्टिकुलेट विद द करेस्पॉन्डिंग ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल. ठीक है, राइट साइड राइट से, लेफ्ट साइड लेफ्ट से. ठीक है, आर्टिकुलेट विद द ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल्स. ठीक है, एंड डॉर्सली दीज टू कैविटीज आर सेपरेटेड बाय द प्रेजेंस ऑफ ए नॉच. ये नॉच दिखाई दे रही है आपको, दिख रही है? दिस इज नॉच. This notch separates the two cavities. Okay? Ventrally आप देखोगे यहां तो broad notch है. Ventrally again these two cavities, ये cavities है, इनके बीच में एक longitudinal notch होती है. But here there is presence of ligament. Ligament जुड़ा हुआ है, इसलिए we are not able to see the notch. White color का दिख रहा है कुछ? अलग से line दिख रही है, देखो ये बीच में. Yes ma'am. Yes. This actually this is filled with the ligament. अगर हम इस ligament को निकालेंगे तो there is a लॉन्ग ग्रूव. ठीक है, तो वेंट्रली अ लॉन्ग ग्रूव दैट सेपरेट्स टू ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल्स. ठीक है, वेंट्रल साइड में. और डॉर्सल साइड में क्या होगा? प्रेजेंस ऑफ ए ब्रॉड नॉच, काफी बड़ी नॉच होगी, दैट सेपरेट्स टू ऑक्सीपिटल, सॉरी टू आर्टिकुलर कैविटीज. ठीक है, तो दोनों जगह देखोगे ऊपर तो टू आर्टिकुलर कैविटीज दे आर सेपरेटेड.
डॉर्सली बाय ब्रॉड नॉच एंड वेंट्रली बाय ए लॉन्ग डीप नॉच. ठीक है, बट हियर वी आर नॉट एबल टू सी दिस दिस ग्रूव और नॉच कह सकते हैं, ग्रूव कहेंगे, बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ द लिगामेंट. व्हाइट स्ट्रक्चर जो दिख रहा है दैट इज द लिगामेंट. ओके, तो ये तो हो गया क्रेनियल एक्सट्रीमिटी ऑफ द रिंग. ये क्या हो गया? क्रेनियल एक्सट्रीमिटी ऑफ द रिंग. ठीक है, दिस इज द कॉर्डल एक्सट्रीमिटी. आप देखोगे क्रेनियल में काफी डीप गड्ढा है ये दोनों. ठीक है, बट कॉर्डली आप देखोगे दिस फ्लैटेंड एरिया दिख रहे काले काले से डार्क कलर की, ये फ्लैटेंड है एंड स्मूथ है. व्हेनेवर आई से स्मूथ, ठीक है, इन जनरल स्मूथ एरियाज आर ऑलवेज आर्टिकुलर, ये ध्यान रखना. ठीक है, जहां पे भी रफ एरिया होगा दैट दोज एरियाज आर मेंट फॉर अटैचमेंट ऑफ मसल अटैचमेंट या लिगामेंट का अटैचमेंट. ठीक है, तो यहाँ कॉर्डल एक्सट्रीमिटी देखोगे तो कॉर्डल एक्सट्रीमिटी इज हैविंग फ्लैटेंड आर्टिकुलर एरिया. ठीक है, दिस दिस फ्लैटेंड आर्टिकुलर एरिया आर्टिकुलेट्स विद द चीज को कंबाइन कर ले. ठीक है, ऑन ईच साइड कह सकते फ्लैटेंड आर्टिकुलर एरिया आर्टिकुलेट विद द किससे करेगा proximal extremity of axis. proximal extremity of the axis. ठीक है, तो this is axis. ये कौन सी bone है? axis है. ठीक है, axis में आप ये देख रहे plate like दिख रहे collar like structure, ये this one. यहाँ से ये देखो ऐसे collar जैसा जा रहा है. this is the collar of the axis. क्या बोलेंगे इसको? collar of the axis. this vertebra is the axis. ठीक है, तो here फ्लैटेंड आर्टिकुलर एरिया. ठीक है, यहाँ पे कॉन्केविटी थी आगे साइड, तो कॉन्केविटी किससे आर्टिकुलेट करी थी? विद द कॉन्वेक्सिटी मीन्स ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल्स. ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल्स आर कॉन्वेक्स. ठीक है, तो ये एकोमोडेट कर गया था. यहाँ पे फ्लैटेंड आर्टिकुलर एरियाज आर देयर. ठीक है, दिस फ्लैटेंड आर्टिकुलर एरिया दे आर्टिकुलेट विद द कॉलर ऑफ द एक्सिस. ये आर्टिकुलेशन, ये भी फ्लैटेंड, ये भी फ्लैटेंड. Flattened surface is there. Here also flattened surface is there. Okay, and they articulate like this. Okay, ring is having flattened articular area on each side, and these articular areas they articulate with the collar of the axis. This is known as collar. अभी axis में अपन पढ़ेंगे इसको. Okay, then ventrally. ठीक है, ये तो caudal extremity हो गई of the ring. ठीक है, तो ventrally this ring is having anteriorly a rough area. यहां तो smooth है क्योंकि ये किससे articulate कर रहा है? With the collar और पीछे की तरफ with the axis. ठीक है, तो ventral की बात करेंगे और floor of the ring. Floor of the ring हमने पहले पढ़ लिया, anterior extremity of the ring having deep concavity और concave area articulation with the occipital condyles. फिर पढ़ लिया दिस कॉर्डल एक्सट्रीमिटी आर्टिकुलेट्स विद द कॉलर ऑफ द एक्सिस. नाउ द फ्लोर ऑफ द रिंग, दिस इज फ्लोर ऑफ द रिंग. ठीक है, इट इज हैविंग टू पार्ट्स. एंटीरियरली आप अगर यहां देखोगे देयर इज रफ एरिया. आगे की तरफ रिंग में क्या है? इतनी इतनी इसकी लेंथ ना रिंग की. तो एंटीरियरली इज हैविंग रफ एरिया एंड कॉर्डली स्मूथ एरिया. स्मूथ मीन्स आर्टिकुलर for attachment. Attachment may be tendon. ठीक है, मसल का टेंडन होगा. तो here the anterior area, this is rough. ठीक है, floor of the ring की बात कर रहे हैं. The anteriorly it is rough area which gives attachment to the ligament of the axis. ठीक है, और attachment to the ligament of the atlanto-axial articulation. इनका जब articulation होता है, ठीक है, तो one ligament that arises from here. This is odontoid process of the axis. ठीक है, यहां से निकलेगा रफ एरिया, रफ लिगामेंट. वन अटैचमेंट ऑफ द लिगामेंट इज हियर ऑन द डॉर्सल सरफेस ऑफ द ओडेंटॉइड प्रोसेस. ठीक है, वहां से निकल के द लिगामेंट इट गोज अप टू द एंटीरियर पार्ट ऑफ द रिंग. ठीक है, तो मींस दैट होल्ड्स द दिस एक्सिस, लिगामेंट से जुड़ा हुआ है. तो हमको लिगामेंट काट के निकालना पड़ता है, अलग करना पड़ेगा. ओके, तो हियर लिगामेंट अराइजेस फ्रॉम द डॉर्सल एस्पेक्ट ऑफ द दिस ओडेंटॉइड प्रोसेस और जाके कहां जुड़ेगा? एंटीरियर पार्ट ऑफ द फ्लोर ऑफ द रिंग. ठीक है, विच इज रफ. ओके,
Then caudal part of the ring is smooth. Caudal part of the ring is smooth. ये smooth है जो मेरा हाथ दिख रहा है, this is smooth part. ठीक है? And this smooth part, ठीक है? That articulates with the odontoid process of the axis. This semicircular ring, ये दिख रहा है ये वाला? ये तो collar हो गया. ये दो collar है. ये जो मैंने हाथ ये किया, ये जैसे सेमी सर्कुलर रिंग लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, कर्व प्लेट है ये, कर्व्ड है. ठीक है, दिस प्लेट इज नोन एज ओडोंटॉइड प्रोसेस. ठीक है, और डेंस ऑफ द एक्सिस, दिस इज नोन एज डेंस ऑफ द एक्सिस. ये वाला, दिस इज हैविंग वेंट्रल सरफेस ऑफ द एक्सिस, हियर इज द डोर्सल सरफेस ऑफ द एक्सिस. ठीक है, ये एक्सिस की बात कर रहे हैं. तो एटलस जो है, दिस आर्टिकुलर एरिया, ठीक है, दिस आर्टिकुलर एरिया को फोविया डेंटिस भी बोलते हैं. ठीक है, दिस आर्टिकुलर एरिया इज नोन एज फोविया डेंटिस, दैट आर्टिकुलेट विद द एक्सिस ऑफ द ओडोंटॉइड प्रोसेस ऑफ द एक्सिस. ठीक है, तो ये स्मूथ है तो इस तरीके से मूव कर सकता है, ये आर्टिकुलेशन हो गया. ठीक है, तो इसका स्मूथ आर्टिकुलर एरिया एंड स्मूथ आर्टिकुलर एरिया ऑफ द एटलस बोथ आर जॉइन टू फॉर्म द आर्टिकुलेशन. और उसके लिगामेंट कहां से शुरू होंगे, आगे से इधर शुरू होंगे और आगे की तरफ इधर चले जाएंगे. ठीक है, टू फॉर्म द एटलांटो एक्सियल आर्टिकुलेशन. ठीक है, ये हो गया एटलांटो एक्सियल आर्टिकुलेशन, मूवमेंट होगी, साइनोवियल जॉइंट बन जाएगा. ठीक है, बिकॉज दिस इज मूवेबल, हेंस साइनोवियल फॉर्मेशन ऑफ द साइनोवियल जॉइंट टेक्स प्लेस, जॉइंट कैविटी बनेगी यहाँ पे एंड एंटीरियरली लिगामेंट जाके अटैच होगा ऑफ द दिस एटलांटो एक्सियल जॉइंट. दिस जॉइंट इज नोन एज Atlanto axial articulation. And nature wise, type wise, which type of joint is this? Because atlas moves like this. Anybody? Fibrous joint. Okay, this is a fibrous joint. Why? Because rotation of the atlas takes place. Suppose this is axis, and rotation of the atlas, it takes place on the axis of the on the odontoid process of the axis. This moves like this. और इसके ऊपर होगा head, skull होगा. तो जैसे जैसे atlas move करेगा वैसे skull भी move करते जाएगा. This movement is possible. Why? Because of this articular process, which is semicircular, and that lead to the movement of the this atlas. Okay? फिर वापिस आओ, atlas की बात कर रहे थे अपन. Wings हो गए. Wings कैसे होते हैं? Flattened हो गए. Then there is a ring. Ring जो है, this is caudal extremity of the ring having flattened articular area, articulates with the collar of the axis, cranially two concavities articulate with the occipital condyles of the skull. ठीक है, then floor की बात करेंगे. Floor में caudally having smooth area articulates with the odontoid process of the axis. Anteriorly the floor of the atlas is having rough area which gives attachment to the ligament of the atlanto axial articulation. ठीक है, इतना क्लियर हो गया. नाउ इफ यू सी द डॉर्सल एस्पेक्ट ऑफ द रिंग, ये पूरा रिंग है पकड़ा हुआ है मैंने, तो इफ यू सी हियर द डॉर्सल एस्पेक्ट ऑफ द रिंग, ठीक है, इट इज हैविंग एट इट्स मिड पॉइंट, ठीक है, अ ट्यूबरकल लाइक स्ट्रक्चर, ये दिख रहा है ये वाला. ठीक है, एंड दिस ट्यूबरकल इज नोन, इट रिप्रेजेंट्स द सुप्रा स्पाइनस प्रोसेस. जैसे अपन थोरैसिक वर्टिब्रे में कितना बढ़िया सुप्रा स्पाइनस प्रोसेस दिख रहा है. ठीक है, लंबार कला आपने देखा था, लंबार में सुप्रा स्पाइनस प्रोसेस बहुत बढ़िया दिखाई दे रहा है आपको प्लेट लाइक. बट हियर स्मॉल ट्यूबरकल दिख रहा है आपको, क्लियर, स्मॉल ट्यूबरकल इज देयर एंड दिस ट्यूबरकल रिप्रेजेंट्स द सुप्रा स्पाइनस प्रोसेस और डॉर्सल स्पाइन. ठीक है, देन वेंट्रली, मतलब ये तो फ्लोर हो गया, वेंट्रल बात करेंगे ऑफ द रिंग. ठीक है, देयर इज अनदर ट्यूबरकल लाइक स्ट्रक्चर वेंट्रल टू द रिंग, देयर इज अनदर ट्यूबरकल लाइक स्ट्रक्चर. दिस ट्यूबरकल रिप्रेजेंट्स द, कौन बताएगा, एनीबॉडी? नीचे के इंफ्रास्पाइनस प्रोसेस को. ठीक है, तो दिस इज डॉर्सल स्पाइन, वेंट्रल स्पाइन, ऑल्दो वेल डेवलप्ड स्पाइन आर नॉट प्रेजेंट, तो दे आर प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ स्मॉल ट्यूबरकल. ट्यूबरकल मतलब स्मॉल एमिनेंस इज देयर. ठीक है, रफ एमिनेंस इज देयर. So it represents the supraspinous process, and here it represents the infraspinous process. Okay.
एनीथिंग लेफ्ट से पूरा ही हो गया. तो इज इट क्लियर अबाउट द एटलस? किसी को कुछ डाउट है अभी पूछो. इसमें कुछ आपको नहीं समझ में आ रहा है? अलार जो फोरामेन है उसका जो फोसा है उसका नाम क्या है? फोसा एटलांटिस, ये नीचे की तरफ है ना. अलार फोरामेन, ये फोसा को, ये अलार फोरामेन खुल रहा है यहाँ पे, ठीक है. और इस फोसा को, इस गड्ढे को कहेंगे फोसा एटलांटिस, ठीक है. एंड फोरामेन इज नोन एज अलार फोरामेन, ठीक है. अभी आपको पता चलेगा डॉग में अलार फोरामेन नहीं होता है, बस नॉच के फॉर्म में होगा, ठीक है. क्योंकि वो यहाँ तक चला जाता, आगे चला जाएगा तो ओनली नॉच के फॉर्म में होगा, दैट इज नोन एज अलार नॉच, ओके. तो फोरामेन का ओपनिंग, एलार फोरामेन का ओपनिंग है फोसा एटलांटिस यहाँ पे. एनी क्वेश्चन? और किसी को कोई क्वेश्चन है? एनी डाउट? इसको पढ़ना एक बार, ओके, तब आपको क्लियर होगा. पहले कैसे पढ़ोगे? पोजीशन पढ़ोगे, देन विंग्स, इट इज मेड अप ऑफ विंग्स एंड रिंग. फिर पहले विंग्स के बारे में पढ़ोगे, फिर रिंग के बारे में पढ़ोगे, ठीक है. तो क्रेनियली किससे आर्टिकुलेट कर रहा है, कॉर्डली किससे कर रहा है. Any confusion? Then about the atlas of horse. This is atlas of horse. क्या ये? Although it is broken, यहाँ पे टूट गया है, ठीक है. इसके जो wings है they are broken. यहाँ पे भी थोड़ा बहुत टूट गया है, पर बीच में ये foramen इतना बड़ा बना, इतना बड़ा foramen नहीं होता है, because this is broken one. Feature बताऊंगी. आप विंग्स को देखेंगे टूटे हैं. व्हाई दीज आर ब्रोकन? बिकॉज इन केस ऑफ हॉर्स दीज विंग्स दे आर थिन, ठीक है, और थिनर देन दैट ऑफ द ऑक्स. तो ऑक्स से कंपैरिजन में विंग जो उनकी प्लेट है दैट इज थिन, इसलिए टूट गया, ओके. तो फर्स्ट डिफरेंस इज दैट विंग्स आर थिनर. आप देखो यहाँ पे कितने स्टाउट है, विंग्स आर थिक है और स्टाउट है काफी, बट हियर, ठीक है, अभी मैं इधर मारूंगी तो ये पतला है, टूटता चला जाएगा, ठीक है, ये सब ब्रोकन है. तो वी कैन से विंग्स इन केस ऑफ हॉर्स आर थिनर देन दैट ऑफ द ऑक्स. सेकंड थिंग, आप इसका ओरिएंटेशन देखोगे कर्व्ड है वेंट्रल साइड में, हियर दे आर ट्रांसवर्सली ओरिएंटेड, सीधे सीधे थे देखो, है ना, सीधे फ्लैट साइड में जा रहे थे, बट हियर यू कैन सी विंग्स दे आर कर्व्ड वेंट्रली, ऐसे ऐसे जा रहे हैं अंदर की तरफ, नीचे की तरफ, ठीक है. ये जो जा रहे हैं नीचे जा रहे हैं, इसमें ऐसे जा रहे थे ऑक्स में, बट हियर इन केस ऑफ हॉर्स दे आर कर्व्ड टुवर्ड्स द वेंट्रल साइड. पहला पॉइंट हो गया कंपैरिजन, ठीक है, थिन इन कंपैरिजन टू द ऑक्स. सेकंड थिंग, दे आर कर्व्ड वेंट्रली, ठीक है, सीधे नहीं है, कैसे है, कर्व्ड है. थर्ड थिंग यू कैन सी हियर द ऑक्सिपिटल कॉन्डाइल्स के जो एरिया है, स्मॉल है बट डीप है. कैसा है ये? हाईली डीप इन कंपैरिजन टू ऑक्स. ऑक्स में ब्रॉड है, लेकिन यहाँ पे हॉर्स में देखेंगे तो क्या है, फोसा और एरिया, फोसा ना बोल के आर्टिकुलर कैविटीज फॉर द ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल्स आर डीप इन केस ऑफ, मोर डीप इन केस ऑफ हॉर्स, ठीक है. तो कंपैरेटिव देखेंगे तो यार दे आर मोर डीप, बिकॉज वी हैव टू स्टडी कंपैरेटिव. अब यहाँ पे फिर से नहीं डिस्क्राइब करूंगी कि रिंग है विंग है, क्योंकि पहले बता दिया है, ठीक है. तो यार कैविटीज और आर्टिकुलर एरियाज फॉर ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल्स आर मोर डीप इन केस ऑफ हॉर्स, ठीक है. देन विंग्स का बता दिया, कर्व्ड है, थिन है. देन हियर द कॉर्डल एक्सट्रीमिटी, आप यहां देखोगे एरियाज जो दिखाई दे रहे फॉर आर्टिकुलेशन विद द कॉलर ऑफ द एक्सिस, दिस इज कॉर्डल पार्ट, ठीक है. यू कैन क्लियरली कंपेयर, यहाँ पे ट्रायंगुलर दिख रहे हैं, देखो ये यहाँ पे बिल्कुल फ्लैटन जैसे राउंडेड दिख रहे थे, बट हियर दे आर ट्रायंगुलर एंड कॉन्वेक्स, हियर दे आर फ्लैटेंड. इन केस ऑफ ऑक्स द कॉर्डल एरिया विच आर्टिकुलेट विद द कॉलर ऑफ द एक्सिस आर फ्लैटेंड. कैसे है ये? फ्लैटेंड है, बट हियर इन केस ऑफ हॉर्स स्लाइटली कॉन्वेक्सिटी इज देयर, ठीक है. एंड दे आर सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर, काफी दूर दूर है, दे आर प्लेस अपार्ट एंड आर कॉन्वेक्स, ठीक है. तो करेस्पॉन्डिंगली जो आप हॉर्स में अगर एक्सिस देखोगे, दिस इज द एक्सिस ऑफ द हॉर्स, काफी बड़ी है देखो, तो उसका जो कॉलर है वो भी अलग टाइप का है. दिस इज द कॉलर ऑफ, दिस टू आर द कॉलर ऑफ द एक्सिस ऑफ हॉर्स, ठीक है. ऑक्स में बिल्कुल राउंडेड है, इसलिए यहां पे ऑक्स में क्या था,
देयर इज राउंडेड स्ट्रक्चर, राउंडेड नहीं सॉरी फ्लैटेंड स्ट्रक्चर, ठीक है। और यहां देखोगे हॉर्स में दीज आर कॉन्वेक्स, तो करेस्पॉन्डिंगली यू कैन सी इन द एक्सिस ऑफ द हॉर्स दीज टू स्ट्रक्चर्स दे आर स्लाइटली कॉन्वेक्स, ठीक है। तो ये आर्टिकुलेशन इस तरीके से, एक्चुअली दीज टू आर ऑफ द सेपरेट इंडिविजुअल, इसलिए आर्टिकुलेशन प्रॉपर नहीं हो रहा, इस तरीके से इन केस ऑफ हॉर्स होगा। ओके, हियर इन केस ऑफ हॉर्स यू कैन सी जो आपने फोरामेन देखा था यहाँ क्लियरली दिखाई दे रहा है, इंटरनल ओपनिंग एंड लैटरल ओपनिंग, ठीक है। तो सेपरेट ओपनिंग फॉर दिस एलआर फोरामेन, ओपनिंग ऑफ द एलआर फोरामेन एंड दिस फोसा सॉरी इंटरवर्टिबल फोरामेन, दिस इज इंटरवर्टिबल एंड हियर इज द एलआर, तो ये अलग ऊपर से ही दिखाई दे रहे हैं बट नॉट एज इन केस ऑफ ऑक्स। ऑक्स में पहले आपको एक ही फोरामेन दिख रहा है एंड दैट हैज टू ओपनिंग इंटरनली एंड टुवर्ड्स द फोसा एटलांटिस, ठीक है। बट हियर These two are separate. बिल्कुल क्लियर आपको दिखाई दे रही है, यहाँ एक ओपनिंग होगी यहाँ होगी, ओके। ऑल्दो अदर डिफरेंस आर नॉट वेरी प्रोमिनेंट, ठीक है। मेनली आपको विंग के बारे में पता होना चाहिए, सीरीज ऑफ सम फोरामेन आर ऑल्सो देयर, ठीक है, इनके पीछे पीछे, बट दिस इज ब्रोकन तो आई एम नॉट एबल टू शो दोज फोरामेन, ठीक है। इसके बड़े के पीछे पीछे लाइन से छोटे भी चलेंगे, ठीक है। Or there is a groove-like structure that is not visible here. Any doubt regarding difference between the atlas of ox and atlas of horse? मेरे right side में ये वाला कौन सा है? This one is the atlas of this one. Ox. Is this of ox? And here? Horse. डिफरेंस पता चल गया, ठीक है। यहाँ आके और देख लेना, अभी तो आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। देन एटलस ऑफ डॉग, जस्ट वेट बेटा, is not with us, ठीक है। मैं देख लेती हूँ कहीं जो रखा है नीचे छुप के, छोटा सा है, ठीक है। तो एटलस ऑफ डॉग आई विल शो इन द नेक्स्ट क्लास, ठीक है। एनी डाउट रिगार्डिंग एटलस ऑफ ऑक्स एंड हॉर्स, किसी को कोई कंफ्यूजन? मैम ऑक्स में डोर्सली जो फोरामेन आता है उसके पास में एक और ओपनिंग थी, हाँ ऑक्स में, वो कौन सी मैम? One opening is intervertebral foramen that opens into the ring. Another is LR foramen that opens into the fossa atlantis. मैं वो internally नहीं, dorsally, dorsal anterior aspect में. हाँ ये है ना, ये केवल normal foramen है that is present on the this cranio dorsal aspect of the उधर दे दो, सितारा मैं को दे दो, viva का है ना? Okay. तो here this is this opening, ठीक है, has internally two openings. और क्या पूछना चाह रहे इसमें? इसका कुछ नाम पूछ रहे? नहीं मैम, इसके पास में दो है ना, यहाँ पे एक ऊपर एक नीचे है। ये इस सीरीज में फोरामेन नाम है, नाम कुछ नहीं है, सम सीरीज ऑफ फोरामेन आर आल्सो प्रेजेंट, ये सेकंड है थर्ड है ऐसे करके, सेकंड थर्ड नंबर बोल सकते हैं, ठीक है, बट देयर इज नो नेम गिवन टू देम। ओके मैम, और बताओ एनी कंफ्यूजन? ये किससे आर्टिकुलेट करेगा दिस पार्ट? शिवम, शिवम गुड, कॉलर ऑफ द एक्सेस, ओके। हियर दीज टू कॉनकेविटीज आर्टिकुलेट विद द ऑक्सिपिटल कॉन्डाइल, ओके।
prioritize. Okay. Okay. Shan, tell me, name this area, depression. Fossa Atlantis. This Dipali, this Fossa Atlantis has opening of one foramen is there. Okay. This foramen is known as LR foramen. LR foramen. ठीक है, तो डॉग में क्या होगा, ये और आगे चला जाएगा ना, इतने आगे आधा ही फोरामेन बचेगा, तो दैट इज नोन एज एलआर नॉच. ठीक है, तो वो दिख नहीं रही, छोटी सी है कहीं, या तो गिर गई है या कहीं, अभी मैं नेक्स्ट टाइम बता दूंगी. ओके, तो दो टू थ्री फीचर्स विच डिफरेंशिएट फ्रॉम दैट ऑफ द ऑक्स एंड हॉर्स, तो वो डॉग में मैं बता दूंगी. ठीक है, तो इज इट क्लियर? शेप वाइज आपको बिल्कुल ये बटरफ्लाई जैसे दिख रहा है, तो इसमें टू फीचर्स बताने हैं, सॉरी विंग्स एंड रिंग्स. ठीक है, नेक्स्ट क्लास में रिमेनिंग सर्वाइकल वर्टिब्रे एंड एटलस ऑफ डॉग कोशिश करेंगे, थोड़ा फास्ट चले, समझाने में टाइम लग जाता है. ओके, एनी क्वेरीज अपार्ट फ्रॉम दिस एटलस एक्सिस, और कुछ आप लोगों को प्रॉब्लम है में, कुछ एलपीएम में, फिजियो में, एनी प्रॉब्लम यू कैन से? That's why I repeat the things two or three times. Okay, understanding is important. If I this course ko agar aage padhate chale jaungi, if you are not able to understand, that is not good. Na? Aur kisi ko koi problem? This is our lab. Dikh raha hai yahan pe? Pure skeleton rakhe hue hai. Yes, ma'am. ठीक है, और ma'am उधर देख. Ma'am. Yes. मैम एक दिन आप मोबाइल से कर दीजिए, मोबाइल से क्लास ले लीजिए, पूरा टूर करा दीजिए. ठीक है, हो जाएगा आपको भी. मैडम लोग क्लास लेंगी ना मोबाइल से नेक्स्ट क्लास में, तो मैं बोलूंगी पहले पूरा लैब घुमा देंगे आपको. ओके, यस मैम. तो पूरे आप स्पेसिफिकली भी देखेंगे. मैम मैं ये बोल रहा था कि एलपीएम में जो पढ़ाया जाता है उसका कुछ पीपीटी वगैरह मिल जाता उसी टाइम तो ठीक रहता, ढूंढने में सब कुछ बहुत ज्यादा टाइम लगता है. बुक्स भी नहीं है अभी तो ज्यादातर, मतलब पीपीटी बचा, और अगर टेक्स्ट मटेरियल के लिए भी बोल देती हूं सर से. ठीक है, उनके पास है मटेरियल. yes, तो उसी समय चाहिए आपको, मतलब दूसरे दिन. यस मैम, तो रिवीजन हो जाता है वापस. ठीक है, मैं सर को बोलती आऊंगी, क्लास जितना लेक्चर वाइज वो देते जाएंगे. ठीक है, ओके. ठीक है मैम. वन क्वेश्चन. हां मैम, अभी कोई ऑफलाइन क्लास लग दे क्या पीजी यूजी की कॉलेज में अपने? हां, पीजी वाले बच्चे आ रहे हैं, वो क्लास तो नहीं. ठीक है, उनका रिसर्च का काम चल रहा है ना बेटा, तो दे आर डूइंग देयर रिसर्च. पीजी के बच्चे हैं उनके, वो भी फाइनल ईयर वाले, दे आर डूइंग देयर रिसर्च, तो रिसर्च के हिसाब से आ रहा है उनका अपना काम. प्रॉब्लम चल रहा है क्योंकि उनको थीसिस जमा करनी है ना, तो तीन चार महीने में, तो दैट वुड नॉट बी पॉसिबल विद ऑनलाइन. तो रिसर्च के काम के लिए तो आना पड़ेगा, इसलिए बच्चे हैं. अदरवाइज क्लासेस के बच्चे नहीं, मीन्स फोर्थ ईयर फिफ्थ ईयर ओनली इंटर्नशिप स्टूडेंट्स आर देयर, वो भी प्रैक्टिकल काम कर रहे हैं अपना, बाकी थर्ड ईयर फोर्थ ईयर नहीं है. फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर थर्ड ईयर एंड फोर्थ ईयर दे आर नॉट, they are taking their classes online. अब धीरे धीरे आएंगे. ओके, यस मैम. नाउ आई एम लीविंग द लिंक.